अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम सिग्मा मोटर स्पोर्ट्स में आए हैं एक नई वीडियो लेके। तो जिस बाइक का रिव्यू करने जा रहे हैं, ये टारो कंपनी की बाइक है, वैलेंटिनो 250। टारो चाइनीज़ ब्रांड है और ये इटालियन डिज़ाइन है बाइक। तो चलते हैं रिव्यू की तरफ। जी तो दोस्तों, अगर इसके इंजन साइज़ की बात की जाए तो 250 सीसी सिंगल सिलेंडर वाटर कूल्ड इंजन है। और गियर ट्रांसमिशन की बात की जाए तो इसमें 5 गियर्स हैं। हेडलाइट की बात की जाए तो हेडलाइट बहुत खूबसूरत प्रोजेक्ट लैंप्स लगे हुए हैं, DRL लैंप दिए हुए हैं और साइड पे ऊपर इंडिकेटर्स है और ओवरऑल लुक बहुत अच्छी लग रही है। तो दोस्तों, फ्रंट से बात करते चलें तो फ्रंट मड गार्ड हार्ड प्लास्टिक का यूज़ हुआ है, कलर कोटेड मड गार्ड है। फ्रंट पे ड्यूल डिस्क ब्रेक है। अलॉय रिम्स दिए हुए हैं इस बाइक में, 17 इंचज़ के अलॉय रिम्स हैं। 110/70 का फ्रंट टायर यूज़ हुआ है इस बाइक में। तो दोस्तों, फ्रंट सस्पेंशन की बात की जाए तो इन्वर्टेड टेलीस्कोपिक शॉक्स यूज़ हुए हैं फ्रंट पे। सस्पेंशन बहुत अच्छी है बाइक की। तो दोस्तों, स्पीडोमीटर की बात की जाए तो आपको डिजिटल मीटर दिया हुआ है, साथ RPM मीटर है, एनालॉग फ्यूल गेज दी है, मुख्तलिफ इंडिकेशन साइंस हैं सारे। किलोमीटर आप ट्रिप ए ट्रिप बी सेट कर सकते हैं। इसकी बात करते चलें तो दोस्तों, राइट साइड पे ऊपर किल स्विच दिया हुआ है, नीचे हेडलाइट ऑन ऑफ का बटन, साथ सेल्फ स्टार्ट की ऑप्शन मौजूद है इस बाइक में। लेफ़्ट साइड की बात की जाए तो डिपर दिया हुआ है, हाई लो की ऑप्शन मौजूद है, इंडिकेटर बटन दिया हुआ है, हॉर्न के ऑप्शन मौजूद है। टैंक की बात करते चलें तो फ्यूल टैंक की शेप बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा ही लुक है। और कैपेसिटी की बात करते चलें तो 12 से 13 लीटर इसमें आराम से आ सकता है। और साथ आप सीटिंग कैपेसिटी देख सकते हैं, 2 बंदे इजीली बैठ सकते हैं और सीटिंग भी बहुत अच्छी है इस बाइक की। बैक सस्पेंशन की बात की जाए तो बैक पे सिंगल शॉक यूज़ हुआ है। बैक मडगार्ड प्लास्टिक का दिया हुआ है, बैक लाइट है, इंडिकेटर्स हैं, साथ ब्रैकेट के ऊपर रिफ्लेक्टर लगा हुआ है नंबर प्लेट की जगह है। और बैक लाइट बहुत ही अच्छी लग रही है। बैक टायर के साइज़ की बात करते चलें तो 150/70 का टायर यूज़ हुआ है बैक पे। डिस्क ब्रेक भी है, अलॉय रिम्स हैं 17 इंचज़ के। बाकी बाइक की ओवरऑल बॉडी की बात की जाए तो बहुत अच्छी लुक है, डिज़ाइंस बहुत अच्छे हैं, इनकी लुक्स बहुत अच्छी हैं। ये बाइक इटालियन डिज़ाइन है तो उस हिसाब से ओवरऑल बाइक की लुक बहुत अच्छी लग रही है। दोस्तों, साइलेंसर की बात की जाए तो SC प्रोजेक्ट का फुल एग्जॉस्ट सिस्टम लगा हुआ है, साउंड बहुत अच्छा होगा। तो आज चलते हैं साउंड टेस्ट की तरफ। दोस्तों, ये थी टारो वैलेंटिनो 250 सीसी। आप लोगों ने इसका रिव्यू देखा। ये बाइक यूज्ड में है, ये बाइक सिग्मा मोटर स्पोर्ट्स पे अवेलेबल है। आप लोगों को डिटेल्स दे दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में, आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं अगर कोई लेना चाहता है तो। बाकी इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।